बिना बिजनेस स्टार्ट हुए हमारा 5,000 का लॉस हो गया। तो हे गाइस, मेरा नाम है जीतू और ये मेरा को फाउंडर मनीष और हम दो दोस्त बना रहे हैं अपना स्नैक ब्रांड जिसका नाम है मंच जॉय। तो आज हमें अपना पैकेजिंग पाउच रिसीव हुआ जो हमने एक हफ्ते पहले ही ऑर्डर कर दिया था। जब हमने बॉक्स को खोला तो ऊपर से पाउच देखने में ठीक लग रहा था, पर जब हमने अपना प्रोडक्ट डाला तो हमें पता चला कि हमने गलत साइज का पाउच ऑर्डर कर दिया। थोड़ा बहुत हिसाब किताब करके हमने अपना परफेक्ट साइज का पाउच ऑर्डर कर दिया। तो हमें कमेंट सेक्शन में बताओ कि इस पाउच का क्या करना चाहिए।